नमस्कार, न्यूज फ्लैश में आपका स्वागत है। मैं हूं शैली। जैसा कि आप सभी को पता है कि सर्दी ने हमारे दरवाजों पर दस्तक दे दी है और इसमें ढेर सारे कपड़े पहनने और नए नए पकवान खाने का अपना एक अलग ही मजा है। इस बार इसके साथ ही इस भीनी भीनी से सर्दी से बचकर रहना भी उतना ही जरूरी है, क्योंकि सर्दी शुरू होने के साथ ही अब खांसी जुकाम से बचना अपने आप के लिए एक बड़ी चुनौती बन चुका है। पिछले कुछ दिनों से तेज होती सर्दी ने गला और वक्ष रोगियों की तादाद में इजाफा कर दिया है। डॉक्टर्स ने इसके लिए सर्दी से बचाव के साथ ही सिर और गर्दन को ढककर रखने की नसीहत दी है। आयुर्वेद के अनुसार शीत ऋतु में हमें गुड़, तिल, देशी घी इत्यादि का सेवन करना चाहिए। साथ ही पेय पदार्थ जिनकी तासीर गर्म हो का सेवन करने से पूरे बदन में गर्माहट बनी रहती है। गर्म तासीर वाले अन्न, मेवे और घी, तेल का सेवन अपनी आवश्यकता के अनुसार करना चाहिए। एलोपैथी में भी इस समय सर्दी से बचाव के लिए ठंडी चीजों से बचने की सलाह दी जा रही है। वहीं गुनगुने पानी का नियमित सेवन आपके गले और सर्दी से बचाव में कारगर है। साथ ही ये पाचन की दृष्टि से भी उपयोगी है। इस समय खांसी लगातार चलने पर ये काली खांसी में तब्दील हो जाती है। इसके उपचार के लिए काली मिर्ची के दाने मुंह में रखने या कच्चे हल्दी की सब्जी खाने से सुकून मिलता है।